नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे ब्लॉग पर। और मेरा इन वीरों के लिए सलाम है जो हमारे ये पंजाबी भाई हैं, बहुत ही हेल्पफुल हैं। पंजाब में जो आपदा आई हुई है तो इन भाई लोगों ने बहुत ही सहायता की है, पूरा सपोर्ट कर रहे हैं अपने पंजाब वासियों को। एक तरफ जो पंजाब का इतना बुरा हाल हो गया है और एक तरफ ये वीर हैं जो इनको मदद कर रहे हैं। सलाम है ऐसे वीरों को। आप भी लाइक कमेंट करके शेयर करें वीडियो को ज़रूर।